अब दोस्तों इसकी लाउडनेस को थोड़ा दूर जाके टेस्ट कर दिया है। हेडफोन्स का यूज़ कर लीजिएगा। 20-30 फीट तो होगा ही क्यों? हाँ बहुत आराम से होगा। दोस्तों दूर पे भी मतलब काफ़ी बढ़िया फील हो रही है साउंड क्वालिटी। आपका ट्रैफिक भी हो ही रहा है। ट्रैफिक भी आई रोड में। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं FND T35X का डिटेल पे साउंड टेस्ट। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको इस मॉडल की अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियो को नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाकर आप देख लीजिएगा। क्योंकि आप सबको पता है यार, हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। सो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। दोस्तों आज का जो साउंड टेस्ट है वो काफी तगड़ा होने वाला है। आज दोस्तों हम आपको इंडोर पे साउंड टेस्ट देने वाले हैं, हम आपको आउटडोर पे भी साउंड टेस्ट देने वाले हैं। सो बहुत मजा आने वाला है आज की वीडियो में। आप इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा, तभी आपको साउंड के रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिल सकेगी। एंड दोस्तों जल्दी हम इस मॉडल का हिंदी पे साउंड टेस्ट डालने वाले हैं इंस्टाग्राम पर। सो अगर आपको इस मॉडल का हिंदी पे साउंड टेस्ट देखना होगा तो जरूर से हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। एंड दोस्तों यार अभी इस मॉडल का करंट प्राइस चल रहा है 8000 रुपीज। अगर आपको ये टावर स्पीकर को परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप इस टावर स्पीकर को पीसी मीडिया से परचेस कर सकते हैं, वो भी काफी बेस्ट प्राइस पे। सो मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे दूंगा। एंड दोस्तों आपसे एक चीज और कहना चाहता हूं, आपको FND का कोई भी मॉडल अगर परचेस करना होगा तो आप कोई सा भी मॉडल पीसी मीडिया से परचेस कर सकते हैं। सो यार वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, हमने अपना फोन ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर लिया है। प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिए, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। एंड दोस्तों सबसे पहले हम इसका इंडोर पे साउंड टेस्ट करते हैं एंड फिर इसका आउटडोर पे साउंड टेस्ट करेंगे। No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me if you know what time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel, and you know how we do. West LA, I'm not excited, so uninspired. On my way to play the bay while you're alone. I say lies, I feel amazing. Why don't you love me, love me, love me? Touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me no more. The exit was your life. It's all about humanity. Didn't even get to cross.
लाउडनेस को थोड़ा दूर जाके टेस्ट करते हैं एंड देख लीजिए हमारा फ़ोन ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट है एंड वहीं जाके देखेंगे कि यार साउंड क्वालिटी कितनी बढ़िया हमें मिलती है। देख लीजिए पीछे हमारा टावर स्पीकर कनेक्ट है, पूरा सेटअप कनेक्ट है। सो थोड़ा दूर चलते हैं एंड देखते हैं ब्लूटूथ रेंज भी कितनी बढ़िया हमें मिल रही है। तो देखिए दोस्तों हम बहुत दूर आ गए हैं, यहाँ पे से अब हम टेस्ट करेंगे। सो मैं आपके सामने लाइव ही प्ले करता हूँ। कर दिया है, हेडफोन्स का यूज़ कर लीजिएगा। 20-30 फीट तो होगा ही क्यों? हाँ हाँ आराम से होगा। दोस्तों दूर पे भी मतलब काफ़ी बढ़िया फील हो रही है साउंड क्वालिटी। आपका ट्रैफिक भी हो ही रहा है। ट्रैफिक भी आई रोड में। थोड़ा और दूर चल सकते हैं। बहुत सही साउंड आ रही है यार। हाँ बहुत दूर में भी ना काफ़ी अच्छी साउंड है, क्योंकि काफ़ी सारे जैसे हमने सुने ना, हाँ। और दोनों अच्छे का बजते हैं। हाँ सही बात, अच्छे बजते हैं। साउंड क्वालिटी बढ़िया है। दूसरा ट्रैक बता देते हैं। चलें आप क्लोज। हाँ क्लोज चलते हैं। चलो फास्ट। तो दोस्तों कैसा लगा आपको इस टावर स्पीकर का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा कि इस टावर स्पीकर में हमें एक्चुअल पर किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस जरूर से कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों ये एज अ सक्सेसर मॉडल है FND T30X का, तो दोस्तों यार उस हिसाब से मुझे ये मॉडल काफ़ी पसंद आया है। वैसे मैंने ये चीज़ आपसे अनबॉक्सिंग वीडियो में भी बोल दी थी। साउंड क्वालिटी दोस्तों यार इस पर हमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, चाहे वो वोकल्स क्वालिटी हो, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी हो, बेस क्वालिटी हो, लाउडनेस क्वालिटी हो, हर एक जगह हमें इंप्रूवमेंट्स देखने को मिला है। एंड इस बार दोस्तों यार हमें 8 इंच का सबवूफर दोनों टावर स्पीकर्स पर मिल जाते हैं, जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया लगा है। जबकि पिछले मॉडल में अगर मैं बात करूं T30X की, तो दोस्तों यार उस पर हमें केवल 6.5 इंच का ही सबवूफर मिलता था एंड इस पर यार अपग्रेड करा हुआ है एंड इस बार हमें ऑप्टिकल पोर्ट भी मिल जाता है। सो ओवरऑल यार दोस्तों साउंड क्वालिटी में भी काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट हमें लगा है, क्योंकि हमने T30X की भी वीडियो आपको दी थी एंड उसे भी हमने पूरा डिटेल में टेस्ट करा था। उस हिसाब से दोस्तों ये मॉडल मुझे काफ़ी बढ़िया लगा है। सो साउंड क्वालिटी वाइज दोस्तों आप आंख बंद करके परचेस कर सकते हैं, प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। अब दोस्तों यार हम इसका जल्दी बेस टेस्ट भी करने वाले हैं एंड आपको बताएंगे कि यार इस मॉडल पर हमें एक्चुअल पर किस तरीके का बेस परफॉर्मेंस मिलता है। सो बेस टेस्ट वीडियो के लिए जरूर से वेट करिएगा। बाकी दोस्तों अपना एक्सपीरियंस मुझे कमेंट करके बताइएगा। यार दोस्तों बहुत मेहनत करी इस वीडियो को बनाने में एंड मेरे हिसाब से आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हुए भी होंगे। सो यार अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा एंड यार अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे सो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों प्लीज़ हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। जल्दी हम इस मॉडल का हिंदी पे साउंड टेस्ट डालने वाले हैं। सो डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक मिल जाएगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।